हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल वृक्ष ऑक्सीजन और जीवन में। दोस्तों, हमने अपने घर के बाहर ये एक फाइकस का प्लांट लगाया हुआ है जो देखने में बहुत ही खूबसूरत है। ये काफ़ी बड़ा हो गया था तो हमने इसकी कटिंग कर दी है और जो सूखी पत्तियां थी वो हटा दी हैं और अब देखने में ये बहुत ही पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे रहा है क्योंकि हमने इसे बहुत ही खूबसूरत शेप दी है। और आप देख सकते हैं बहुत घना है, बहुत सारे पक्षी इसके अंदर अपना घोंसला भी बना लेते हैं। फाइकस का प्लांट हमेशा हरा भरा रहता है और आप इसकी बोनसाई भी बना सकते हैं।